तो एक जंगल में दो चिड़िया रहती है। पहली चिड़िया कहती है कि बताओ तुम क्या क्या कर सकती हो। मैं बहुत ऊंचा उड़ सकती हूँ और तुम तो बहुत मेरे से छोटी हो, तुम कुछ नहीं कर सकती। ऐसा बोलते हुए चिड़िया बहुत नखरे। तो दूसरी चिड़िया बोलती है कि मैं छोटी हूँ तो क्या हुआ, मैं बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें में बहुत उड़ सकती हूँ। मैं जो कर सकती हूँ तुम कुछ नहीं कर सकती। दूसरी चिड़िया बहुत ही घमंडी होती है। वो ऐसे ही बोलते बोलते तीसरी चिड़िया भी आ जाती है। तीसरी चिड़िया में दोनों बहुत ही बहस करने के बाद दूसरी चिड़िया चली जाती है। तो फिर दोनों में फिर बहस स्टार्ट हो जाता है। देखिए आप कैसे बहस